is 45 minutes. My name is Samita, your flight executive. My team and I have the pleasure of taking care of your safety and comfort. On today's flight, please place all hand baggage in the overhead compartment or on the seat in front of you. Keep your seat back upright to your traceable and fasten your seatbelt. Extension and exit seat belts available on request. कधी बस बस खाली मेरी सचनों अपनी सुरक्षा के लिए आप इस विमान पर उपलब्ध सुरक्षा उपकरणों पर डेमो पेश करेंगे। इसके लिए सामने खड़े कैबिन के ऊपर ध्यान दें। धन्यवाद। कृपया ध्यान दें, कुर्सी की पेटी इस तरह बांधी जाती है, कसने के लिए इस तरह, पेटी खोलने के लिए फ्लैप को इस तरह उठाया जाता है। कैबिन में हवा का दबाव की कमी होने पर एयर कैप से नीचे आ जाएंगे। अपने स्थान पर बैठे रहे और ऑक्सीजन का प्रवाह शुरू करने के लिए इसे अपनी ओर खींचकर नाक मुंह ढककर सांस लेते रहे। दूसरों की सहायता करने के पूर्व अपना नकाब सही तरह से पहने। यदि आपात स्थिति में विमान को पानी पर उतरना पड़े तो इसे इस तरह पहने और बांधे। रक्षा जैकेट को सिर्फ द्वार की कठिए बुलाइए। इसे बुलाने के लिए लालडोरी को मजबूती से खींचे। इसे और बुलाने के लिए नदी में हवा भरें। ध्यान आकर्षित करने के लिए पत्ती मौजूद है। ध्यान देने के लिए धन्यवाद। Above you, in a water evacuation, slip it over your head and secure straps around the waist. Life jacket should be inflated only at the exit. Pull red tag firmly to inflate your life jacket automatically. To inflate it further, blow it to the tube. There's a water activated light attracting attention. Thank you for your attention. देवियर सचनों हम स्टैंड में तैयार हैं। कृपया अपनी कुर्सी की पेटी को बांध दें, कुर्सी सीधी रखें, ट्रेसेबल बंद कर लें और अपने विंडो शील्ड्स को खुला रखें। धन्यवाद। Ladies and gentlemen, we are now ready for takeoff. Please check your seat belts are securely fastened and keep your window shades open. Thank you. सुभाष बनव देगा। त्यांचं ते बघतील रे सुभाष, त्यांचं ते बघतील। या फ्राइडे सैटरडे फ्राइडे मंडे या फ्राइडे घर पे, मंडे ऑफिस। मला तर गर्दी नाही चालणार, पॅसेंजर घ्यायचे नाही बोलून गेला पण सिटीच्या बाहेरच आहे। आपल्या घरात सिटीच्या बाहेर नाही Captain, could please be seated to take off? नाही जमणार रे, आपलं पुढे जाईल निघून। जेवढं येईल तेवढं, लाईट चालू आहे। पाण्याच्या बाटलीत घेतोय ते लँड झाल्यावर आपला उडणार आहे, तू काय टेन्शन नको घेऊ। तो पास होईल ना। येस नाव पण दादा क्या शूटिंग हुआ है।